दुनिया के 3 सबसे बड़े और खतरनाक रेन फॉरेस्ट जहाँ जाने से लोग डरते हैं। नंबर 1, अमेजन रेन फॉरेस्ट। यह दुनिया का सबसे बड़ा वर्षावन है जो 5.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ की ग्रीन एनाकोंडा दुनिया की सबसे भारी और सबसे लंबी सांप प्रजातियों में से एक है। नंबर 2, कांगो रेन फॉरेस्ट। यह अफ्रीका का सबसे बड़ा और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वर्षावन है। यहाँ की हरी मंबा सांप अपनी तेज गति और जहरीले दंश के लिए प्रसिद्ध है। नंबर 3, दारियन गैप रेन फॉरेस्ट। यह पनामा और कोलंबिया के बीच स्थित है और अपने दुर्गम और घने जंगलों के लिए जाना जाता है।